दोस्तों, अगर आपका फ़ोन भी ईयरफोन मोड में चला गया, जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे आपको अलार्म के बगल में आपको दिख रहा होगा ईयरफोन का जैसा सिंबल। आपको ये सिंबल कब आता है, आपको किस तरीके से आपको हटाना है। आपको जो ये सिंबल अगर आपके फ़ोन में आ जाता है तो आपको जो है वो ईयरफोन में मोड में चला जाता है। अगर आप यूट्यूब से भी किसी चीज़ को चलाते हो तो वो आपको क्या होगा कि आपका आवाज़ नहीं बाहर आने वाला है, नहीं आपको आवाज़ बाहर आएगा, और नहीं आपका कहीं कॉल लगाएंगे तो आपको कॉल कहीं जा पाएगा, जैसे कि आपको दिखाते हैं। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो को हमने प्ले कर दिया, वॉल्यूम को पूरा मतलब फुल कर दिया, फिर भी यहाँ पे कोई भी साउंड आपको नहीं देखने को मिल रहा है। तो ये सेटिंग किस कंडीशन में आता है वो आपको बताते हैं, ठीक है, और कैसे इसे सेट करना है। आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको कहीं भी मिस्त्री के पास या कहीं भी आपको जो फ़ोन ठीक करता है उसके पास आपको नहीं ले जाने की ज़रूरत है। अगर आप चाहते हो कि इस चीज़ को ईयरफोन जैक लगाकर हम ठीक कर ले तो वो नहीं होने वाला, ठीक है। अगर आपको लग रहा होगा कि हाँ यहाँ पे ईयरफोन को इस तरीके से सेट करेंगे और हमारा ठीक हो जाएगा फ़ोन, तो नहीं होगा। जैसे कि देख सकते हैं अभी ईयरफोन को हमने अगर बाहर भी निकाला तो ये जो सिंबल है वो नहीं हटने वाला है। और ये आपको कब तक फेस करना पड़ेगा, आप सेटिंग्स वगैरह सारा चीज़ करके आप थक जाओगे फिर भी आपको सेटिंग नहीं होगा। तो कैसे होगा, जैसे कि अगर आप जाते हो यहाँ पे साउंड वगैरह में भी, अगर आप चाहते हो कि साउंड में सेटिंग वगैरह करने से हो जाएगा तब वो नहीं होगा। चलिए अब बकवास यहाँ पे हम नहीं करते हैं, आपको सिंपली ठीक करने का तरीका बताते हैं। तो आपको सेटिंग वगैरह को कोई छेड़छाड़ नहीं करना है, नहीं फ़ोन को रीसेट करना है। तो कैसे करना है वो आपको चलिए इस वीडियो में बताते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको ईयरबड ले लेना है। अगर आपके पास नहीं है तो रुई में आपको छोटा सा टिनका में इस तरीके से आपको असेंबल कर लेना है, ठीक है। और क्या करना था कि जब आपका जो ईयरबड है उसमें मॉइस्चर वगैरह आ जाता है, थोड़ा सा भी पानी नमी वगैरह आ जाता तो कुछ इस तरीके से जो फ़ोन है ईयरबड्स मोड में चला जाता है। तो आपको किसी भी सेटिंग वेटिंग को नहीं छेड़छाड़ करना है। सिंपली आपको क्या करना है कि इसमें आपको इस तरीके से आपको इसे एक बार घुरा देना। उसके बाद आपको कुछ देर में आपको रिजल्ट मिल जाएगा। जैसे कि सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखा देते हैं, हमारा जो ईयरबड था कुछ देर के लिए धूप में हमने रख दिया साफ़ करने के बाद, और जो हमारा ईयरफोन मोड था वो चला गया। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे बंद हो चुका है। तो आपको क्या करना है, तो यहाँ पे ईयरफोन जैक को आपको रुई की मदद से साफ़ करना और धूप में आपको 10 से 15 मिनट के लिए रखना। उसके बाद आपको 100% देखिए बंद हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, अगर आपका काम ठीक कर जाता तो वापस आपको वीडियो में आके कमेंट ज़रूर करना कि हाँ भाई हमारा ठीक हो चुका है। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करें आपके लिए तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए। तो चैनल को ज़रूर आकर आप सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं कि नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।